Welcome RCI online classes. Dear students, let's continue our chapter 3 and next topic is uniform motion. So today we are studying about uniform motion. Uniform motion, when a body covers equal distances, in same direction in equal time. Time is same, direction is same, and distance is same. Time interval, then the motion of the body is called uniform motion. That's why the body moves with a uniform velocity and its acceleration is zero. कोई भी बॉडी किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में सेम डिस्टेंस और सेम टाइम इंटरवल पे जो डिस्टेंस कवर करती है वही कहलाता है आपके पास यूनिफॉर्म मोशन. सो दिस इज कॉल्ड यूनिफॉर्म मोशन. इक्वल डिस्टेंस, सेम डायरेक्शन एंड इक्वल टाइम. फॉर एग्जांपल, मोशन ऑफ अ बॉडी मूविंग विद अ कांस्टेंट वेलोसिटी. सो लेट एट एनी टाइम t1 एंड t2 द पोजिशन ऑफ अ बॉडी are x1 and x2 respectively. The velocity of the body, so velocity v is equal to distance upon time, so distance traveled by x2 minus x1. Let us consider this is the x1 point and this is x2 point. So our distance is x2 minus x1 and here time is t1 and here time is t2. So time interval is t2 minus t1. So uniform velocity is equal to x2 minus x1 upon t2 minus t1. So we can write x2 minus x1 is equal to cross multiply, so v into t2 minus t1. Then we can write, this implies what is value of x2. So x2 is equal to x1 plus v t2 minus t1. This equation is a straight line equation. This equation for uniform motion or a straight line equation. So the motion of the body is uniform motion. Clear? Next, इसमें graph consider करते हैं. Graph लेते हैं. So graph क्या होता है? Graph देखते हैं इसका. So graph. Displacement and time में graph देखते हैं. This is the xy plane and the position of a body moving in this side. This is y direction. Here is point and here is this point. This is x1 and this is x2 and here is this distances, the displacement. And in x-axis, this is t1 time and this is t2 and this is origin and in x-axis is time. X-axis pe time liya hai aur y-axis pe humne le liya hai distance. स्ट्रेट लाइन मोशन होगा तो ऐसे स्टार्ट हुआ और इस डायरेक्शन में इस तरह से जा रहा है. तो यहाँ कोई भी हम दो पॉइंट कंसीडर करते ग्राफ पे, ये और ये, तो इनका जो डिस्टेंस है इस पॉइंट पे, लेट अस कंसीडर दिस इज एम पॉइंट एंड दिस इज एन पॉइंट. एम पॉइंट के लिए डिस्टेंस है x1 और टाइम है t1 एंड नेक्स्ट एन पॉइंट के लिए डिस्टेंस इज x2 और टाइम इज t2. क्लियर? तो इसका ग्राफ का स्लोप कंसीडर करें तो स्लोप क्या आएगा बेटा? देखो स्लोप देखते हैं इसका. स्लोप ऑफ ग्राफ, स्लोप ऑफ ग्राफ, स्लोप ऑफ ग्राफ इस टाइप कितना एंड दिस इज एफ पॉइंट एंड दिस इज दिस एंड लेट अस कंसीडर दिस एंगल इज थीटा. So tan theta is equal to slope of graph is this
this distance is, this distance is x2 minus x1 and this distance is t2 minus t1. Time is t2 minus t1. So tan theta is equal to, we know that tan theta is equal to perpendicular upon base. So x2 minus x1 upon t2 minus t1, and this is called V. So slope of graph tan theta is represent the velocity, a uniform velocity of the object. It means displacement and the distance and time ka jo graph hai, uska jo slope hai, wo usko denote karega velocity. Ye velocity ko denote karega. So ye to aa gaya displacement ya distance aur time ka graph aur velocity. ठीक है, और टाइम में ग्राफ देखें तो वेलोसिटी क्या रहेगी, कांस्टेंट है. तो भाई यहाँ वेलोसिटी ले लेते हैं, यहाँ पे तो आपके पास वेलोसिटी और इसका ग्राफ देखें तो इस तरह से आएगा बेटा, ये एक्स वाई एक्सिस, एक्स एंड वाई एक्सिस. ठीक है, हियर इज टाइम, एक्स एक्सिस पे आपका टाइम है और यहाँ है वेलोसिटी या फिर स्पीड. तो आपके पास आएगा ग्राफ जो आएगा इसमें वो आएगा यूनिफॉर्म इस तरह से, यानी कि जो आपके पास टाइम इंटरवल में अलग अलग टाइम के लिए वेलोसिटी चेंज नहीं होगी. यहाँ वेलोसिटी, यहाँ पे जितनी वेलोसिटी है इस पॉइंट पे वो कंटिन्यूस बनी रहेगी, कंटिन्यूस चलेगी. तो यहाँ पे जो वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ आएगा वो इस तरह का आएगा. ठीक है, और डिस्प्लेसमेंट और टाइम का ग्राफ इस तरह से आएगा, इसमें यूनिफॉर्म मोशन. क्लियर, इसके पर्टिकुलर किसी भी पॉइंट पे देखें तो वेलोसिटी की वैल्यू सेम रहेगी सभी जगह. अगर आप बात करें इस पॉइंट पे, फर्स्ट पे, सेकंड पे, थर्ड पे, फोर्थ पे, फिफ्थ पे, सिक्स पे, तो सभी पॉइंट पे वेलोसिटी की जो वैल्यू है वो सेम है. टाइम सभी को अलग अलग है, इसके लिए टाइम अलग है, इसके लिए टाइम अलग है, इसके लिए टाइम अलग है. यहाँ टाइम है तो टाइम तो सबके लिए डिफरेंट है, वेलोसिटी की वैल्यू सेम है. तो ऐसा जो मोशन है वो कहलाता है यूनिफॉर्म मोशन. क्लियर है, कोई भी डाउट हो तो आप पूछ लेना. आज के लिए इतना ही, थैंक यू क्लास, थैंक यू सो मच. जो वीडियो है उसको लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें. थैंक यू सो मच.